बिरयानी एक मखलूत चावल की डिश है जो बेसवीर पाक और हिंद के मुसलमानों में शुरू हुई है यह हिंदुस्तानी मसालों चावलों और किसी भी किस्म के गोश्त मसलन चिकन गाय का गोश्त बकरा भीड़ झींगे मछली और बाज औकात इसके अलावा अंडे और आलू के साथ बनाया जाता है आमतौर पर चावल को मुख्तलफ किस्म की सब्ज़ियों के साथ हांडी में पकाया जाता है और इस डिश में आलू और गाजर सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली सब्जियां हैं रवायत है की ये बिरयानी मैसूर में, में इस वक्त बनाई गई थी जब टीपू सुल्तान ने सब्जी खोर हिंदुओं को अपने मुंशी के तौर पर रखा था क्या आप जानते हैं कि आप इस तरकीब को हमारी वेबसाइट से प्रिंट कर सकते हैं वहाँ आप नुस्खा को सर्विंग की तादाद आपको कितनी मिर्चें पसंद हैं के मुताबिक तब्दील भी कर सकते हैं इस तरकीब के वेब पेज का लिंक नीचे दी गई तफसील में है ये तीन सर्विंग के लिए है अगर आपने तरकीब को तब्दील किया है तो बरा करम इन मकदारों पर अमल करें। एक फ्राइंग पैन में आधा कप तेल ले दरमियानी आंच पर गर्म करें। एक कटी हुई दरमियानी प्याज शामिल करें, अच्छी तरह लाल होने तक फ्राई करें। ये हम बिरयानी को सजाने के लिए इस्तेमाल करेंगे अच्छी तरह लाल होने पर निकाल कर एक तरफ रख दे एक देगची में दो कप पानी डाल ले आधा चम्मच नमक डाल ले मैं दरमियानी आंच पर धाम कर उबाल ले एक बार जब पानी उबलने लगे तो ढक्कन को हटा दें और उबलते हुए पानी में पहले से भीगे हुए चावल डाल दें। पांच मिनट तक उबलने दें और चेक करें कि चावल नरम है मजीद दो मिनट पानी खुश्क होने दें, उतारकर एक तरफ रख दें, ढक्कन खुला रहने दें ताकि बाकी पानी उड़ जाए प्याज के फ्राई से बचा हुआ तेल एक डेगची में लें दरमियानी आंच पर गर्म करे आधा चाय का चम्मच जीरा डाल दे जैसे ही जीरा पकने लगे तो चार लौंग डाल दे चार खिली हुई सब्ज इलायची शामिल करें तकरीबन एक इंच दालचीनी का टुकड़ा शामिल करें दो खिली हुई काली इलायची शामिल करें। एक तेज पता शामिल करें। एक मिनट तक भूनें। दरमियानी कटी प्याज शामिल करें इस वक्त तक भूने जब तक के प्याज का रंग तब्दील ना हो जाए जैसे ही प्याज का रंग बदलना शुरू हो जाए तो अदरक और लहसन के पेस्ट एक एक चाय का चम्मच डाल दें। मजीद पांच मिनट तक भूनें। जैसे ही प्याज सुनहरी भूरी हो जाए तो आधा चाय का चम्मच नमक मिला दें। आधा चाय का चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालें, एक, एक चाय का चम्मच हल्दी पाउडर डालें, एक चाय का चम्मच धनिया पाउडर डालें, एक चौथाई कप कटी हुई गाजरें डालें, एक चौथाई कप कटी हुई सब्ज़ फलियां शामिल करें एक चौथाई कप मटर डालें। चौथाई कप कटे हुए आलू डालें, हल्का सा भुने दो दरमियाने टमाटरों का पेस्ट शामिल करें, कभी कभार हिलाते रहें यहाँ तक कि पानी खुश्क होने लगे और तेल अलग हो जाए आधा चाय का चम्मच पुसी हुई जायफल डालें। आधा कप दही डाल दें, अच्छी तरह मिक्स करें, कर मिनट तक पकने दें। दस मिनट बाद ढक्कन हटा दें। चेक करें कि सब्जी गिल गई है अगर आपको लगता है कि यह अभी नहीं गिली तो ढककर थोड़ा सा मजीद पका लें। पहले से तले हुए प्याज का आधा हिस्सा छिड़क लें ताजा धनिया के पते छिड़क लें पुदीने के ताजा पते छिड़क लें उबले हुए चावल डाल दे बाकी का तला हुआ प्याज से छिड़क लें ताजा धनिया के पत्ते छिड़क ले पुदीने के ताजा पत्ते छिड़क ले दो हुई हरी मिर्चें छिड़क दे ढक कर तकरीबन पांच मिनट तक पकने दे सालन और चावल को मिला ले रायता आ दही के साथ नोश करें